कभी हमने सोचा था कि कभी आके हम यहाँ रहेंगे? बैरन लैंड में। कितना बैरन था, कैसी धूल उड़ती थी यहाँ पर। बस कभी मतलब दिमाग में यही आता है कैसे कैसे चीजें हो सकती हैं। इस मेरे लिए तो यू मेड अ होम, हाँ है ना? yeah. नॉट ओनली मेरे लिए, कमल, जो गेस्ट्स आते हैं उनके लिए तो दिस इज लाइक अ होम अवे फ्रॉम होम। आई थिंक एवरी गेस्ट दैट कम्स हियर फील्स दैट दे बिलोंग हियर. They love the food, they love the hospitality. I don't know how to, somehow you are responsible for bringing this emotion in the दिमाग में एक staff. चीज़ थी कि उत्तराखंड ना बहुत फजाई है, बड़ा सेंसिटिव है। तो इसके एक यहाँ के इन्वायरमेंट को, यहाँ के फॉरेस्ट को, यहाँ के रिवर्स को और यहाँ का जो कुछ भी हमारे पास फ्लोरा फौना है, उससे लोगों का ना एक अटैचमेंट कैसे कर सकता है, लोगों को कैसे जो बाहर के लोग यहाँ आए कैसे इसको फील करें।